खड़े रहने का इधर। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज मंसूर बेग। सो गाइस, आज कुछ हुआ ऐसे, मैं तो जाने वाला नहीं था, वाइफ थोड़ा बीमार है तो इस वजह से मैं आज यहीं पे घर पे रुकने वाला था, लेकिन बहन के घर कुछ फंक्शन भी है तो वहाँ पे तो जाना ही है। तो मैंने उसको मेडिसिन वगैरह सब दे के मैं निकल पड़ा हूँ। तो बहुत दिन हो गए गाइस, मैं व्लॉग नहीं कर पाया। मैं मोटो व्लॉगिंग की तैयारी कर रहा था, मोटो व्लॉगिंग सेटअप पूरा, हेलमेट का सेटअप भी, माइक सेटअप कर रहा था हेलमेट में। सो माइक जो है, माइक का प्लेसमेंट बोलते सब लोग कि चीन के पास करना है, कोई बोलता है फ्रंट पे करना है, सब लोग अलग अलग तरीके बता रहे हैं माइक के, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ है मेरा। तो फिर भी मेरी ट्राई जारी है। रोड वाला कनेक्टर मंगाया है जो कि 3.5 mm टू 2.5 mm जैक हेल्प करता है। सो अभी वो जैसा आएगा तो मेरा मोटो व्लॉग भी फर्स्ट आ जाएगा। तक के लिए गाइस मैं सोच रहा था थोड़ा ब्रेक ले लूँ, और मेरा नया चैनल भी है, मैंने चालू किया था मोटो व्लॉगिंग के लिए ही। तो जब तक मेरा मोटो व्लॉगिंग सेटअप नहीं होता तो मैं टूरिंग के लिए भी नहीं जा सकता था। एक्चुअली मेरा आज भी प्लान था, ये माइक सेटअप तो हो ही नहीं रहा है, और बाइक की सर्विसिंग भी है। तो जैसे बाइक सर्विस भी हो जाएगी और रोड वाला कनेक्टर भी आ जाएगा। वक्त हो चुका है 1:35 और मैं निकल पड़ा हूँ यहाँ से अराउंड 60 किलोमीटर, और पेट्रोल फिल करवाएंगे। और जो लोग बोलते हैं ना गाइज कि मोटो व्लॉगिंग ईजी है, ऐसा दिखाते हैं वो लोग यूट्यूब वीडियोस में कि माइक को फ्रंट पे रख लो, माइक को चीन में रख लो, कनेक्ट हो जाएगा, एडेप्टर लगा लो गोप्रो का, ये वो सब करके देख लिया गाइज मैंने। एवरीथिंग आई ट्राइड, लेकिन अभी तक मुझे वो विंड ब्लास्ट आ रहा है। मैंने चीन में रखा, उसके ऊपर कपड़ा बांधा, कपड़ा बांध के फोम बांधा, फोम के बाद डेड गेट लगाया, लेकिन कुछ इफेक्ट नहीं हुआ। तो मैं थोड़ा बोर हो गया। अरे साले बोला, इतना दिन मैं ट्राई कर रहा हूँ और कुछ नहीं हो रहा है। मोटो व्लॉगिंग करना है, मुझे लॉन्ग राइड पे भी निकलना है, तो इसलिए मैं रुका हूँ। कब मेरा रोड का कनेक्टर आएगा और मैं कनेक्ट करूँगा मेरे गोप्रो से, और मैं निकलूँगा एक अच्छी सी राइड पे। सो गाइस, वो रही मेरी अपनी कार, और अब हम हैं अपने बहन के घर पे। उनका कुछ रस्म चालू होने वाला है अभी। आई डोंट नो व्हाट रस्म इज़ दिस, देखेंगे और इसके बाद ये रस्म करेंगे और फिर हम निकलेंगे अपने घर पे। खड़े रहने का इधर। फंक्शन वगैरह सब हो गया है, मैं जा रहा हूँ घर। लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो गाइज, आज का वीडियो हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। गुड नाइट, टेक केयर।